today's topic mein, we are going to discuss how to protect your WordPress website. But protection se zyada hum migration bhi discuss karenge. Kyun? Kyunki aap is apne pure journey mein ek cheez jo betahasha dafa karenge aur baar baar karenge wo hoga changing WordPress host. Agar aapko yaad ho to humne hosting badi detail mein discuss ki hai aur maine aapko bataya hai ki what is WordPress hosting exactly. WordPress hosting is basically a way in which your site is accessed by people or users all across the country. So, isko hum kehte hain hosting. Hosting duniya mein different hosts hain. Humne aapko bataya hai dream host hai, blue host hai, hostinger hai, hostgator hai. Aur ye host depending on different situations can go down ya inka koi issue ho sakta hai, inki speed mein koi masla ho sakta hai. So hosting is something you will be changing a lot. Keeping that in mind, aapko pata hona chahiye ki first of all, what is the difference between hosting, what is the difference between a domain, and what is the difference between the files hosted on that domain or that hosting. So ek aapko import ka pata hona chahiye ki what is import, saath hi saath aapko export ka pata hona chahiye. आपको बैकअप का भी पता होना चाहिए. अगर आपको याद हो तो हमने साइट बैकअप बड़ी डिटेल में डिस्कस किया. व्हाट इज साइट बैकअप? साइट बैकअप इज हैविंग अ प्लान बी. भाई अगर आपकी साइट कोई हैक हो जाती है, आपकी साइट डाउन हो जाती है, आपकी साइट में किसी तरह का मसला आ जाता है, आपकी होस्ट में कोई एरर आ जाता है, कोई करप्शन हो जाती है, एनीथिंग ऑफ दैट सॉर्ट, यू आर एबल टू क्रिएट और ब्रिंग बैक योर साइट from the dead using backups. So that's an option that you have using tools or using plugins. So iska aapne thoda sa khayal rakhna hai aur usko aapne dekhna hai ki kaise aap effective plugins aise use kar sake jiske sath aapki site backup hoti rahe. Ek plugin is tarah ka humne discuss bhi kiya tha pehle, jiska naam tha updraft plus. So updraft plus is a very detailed plugin that allows you to create a backup for your WordPress website. But backup se zyada hum to interested hain ki kaise aap apni site ko easily move around kar sakte hain from one hosting to another. Kyun move around karna hai? Move around isliye karna hai kyunki aapki site down ja sakti hai, aapki site hack ho sakti hai, aapki hosting mein kisi na kisi tarah ko koi masla aa sakta hai. So you should know how to backup, when to backup, what sort of a backup to create and how to manage that backup. Iske liye bahut sare plugins hain jo aapko milenge apni WordPress site ke liye. Ek plugin jiska hum zikr karna cha rahe hain, jiska hum discuss karna cha rahe hain, jisko hum detail mein dekhna cha rahe hain, uska naam hai WP migration. WP migration ka naam aata hai migration se. What is migration? Migration ka matlab hai ek jagah se dusri jagah jana. So, अगर आपने अपनी WordPress वेबसाइट को बड़े आराम से एक जगह से दूसरी जगह लेके जाना है तो यू कैन यूज दिस टूल विच इज कॉल्ड डब्ल्यू पी माइग्रेशन. बट ख्याल रखिए कि डब्ल्यू पी माइग्रेशन इज ओनली फॉर माइग्रेटिंग वेबसाइट्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर और फ्रॉम वन होस्ट टू अनदर. लेकिन अगर आपने अपनी साइट का बैकअप करना है तो उसके लिए यू विल हैव टू यूज अदर प्लगइन्स एंड आवर रिकमेंडेशन फॉर दैट इज द अपड्राफ्ट प्लस प्लगइन. तो एक काम करते हैं, let's go live and let's try to test out the WP migration plugin. So aap jaake sabse pehle to Google pe likhein best hosting uptime. Ye keyword main aapko isliye bata raha hu because aapko aisi hostings milengi jinka uptime itna acha nahi hoga. So first of all, your job is to find the best hosting. Sabse zyada reliable is Bluehost. Iski uptime is 99.99. It's ranked number one in uptime. It has live chat support as well. So aapko uptime bahut zaruri hai in your hosting service. Hostgator saath hi saath is another site jiska ek uptime yahan pe mentioned hai. Siteground hai jiska yahan pe uptime mentioned hai. Hostinger hai jiska uptime mentioned hai aur iPage hai jiska ek uptime mentioned hai. Small Orange, Dream Host, A2 होस्टिंग, वेस्ट होस्ट, मिड फेज. सो ये वो सारी साइट्स हैं जिनका एक अपटाइम यहाँ पे मैंशनड है. और अपटाइम इसलिए जानना ज़रूरी है बिकॉज अगर आपकी साइट
कि होस्ट का अपटाइम कम है सो दैट मीन्स इट्स नॉट अ गुड होस्ट. देखें अगर यहाँ पे कुछ साइट्स हैं जिनका 99.9 से अपटाइम कम है सो उसको रेड में मार्क किया हुआ है. सो दीज साइट्स डू नॉट हैव गुड अपटाइम्स. बट साइट्स लाइक ब्लू होस्ट, साइट ग्राउंड, होस्ट गेटर आर सम ऑफ द बेस्ट साइट्स विद द बेस्ट अपटाइम्स. तो अपटाइम जो है बहुत मैटर करता है. अपटाइम अपनी साइट का लाजमी तौर पर देखें. एंड देन लेट्स गो एंड सर्च फॉर द डब्ल्यू पी माइग्रेशन टूल. सो इस टूल का नाम है ऑल इन वन डब्ल्यू पी माइग्रेशन. सो कभी कभी आपके साथ ये होगा कि आपका टूल का नाम आप कुछ और सर्च कर रहे होंगे और असल में उस टूल का नाम कुछ और होगा. जिस तरह अगर मैंने आपको डब्ल्यू पी माइग्रेशन कहा है और यहाँ पे उस टूल का नाम है ऑल इन वन डब्ल्यू पी माइग्रेशन. सो इट्स प्रीटी मच द सेम थिंग. सो प्लीज़ आपसे दोबारा रिक्वेस्ट है लकीर के फ़कीर ना बने रहें एंड ट्राई टू गो एंड सर्च फॉर योर सेल्फ एंड ट्राई टू फाइंड योर सेल्फ. यहाँ पे मेंशन भी है कि लास्ट अपडेटेड इट वॉज 5 days ago और इसकी एक्टिव इंस्टॉलेशन आर 1 million और साथ ही साथ इट्स कंपैटिबल विद द करंट वर्जन ऑफ वर्डप्रेस. नो लिमिटेशंस, इट कैन बाईपास ऑल अपलोड रिस्ट्रिक्शंस, जीरो डिपेंडेंसीज. तो ये इसकी फीचर्स हैं बहुत सारी जो बताई हुई. तो हम जाते हैं अपने प्लगइन साइट पे एंड वी विल ट्राई टू इंस्टॉल द डब्ल्यू पी माइग्रेशन प्लगइन और हम देखते हैं कि इसकी कौन कौन सी फीचर्स हैं, इसकी कौन कौन सी फंक्शनैलिटीज़ हैं जिसको हम एक्सप्लोर कर सकते हैं अपनी साइट पे. आपने ये प्लगइन सिर्फ तब यूज़ करना है अगर आपने माइग्रेट करना है फ्रॉम वन होस्ट टू अनदर. अगर आपने माइग्रेट नहीं करना तो देर इज़ अ वेरी गुड चांस दैट यू डोंट नीड टू यूज़ दिस प्लगइन. सो इसके बारे में थोड़ा सा जहन में रखें. सो ये प्लगइन ऑलरेडी मेरे पास इंस्टॉल्ड है बट आई एम गोइंग टू अपडेट इट नाउ एंड देन आई एम गोइंग टू गो टू माई प्लगइन सेटिंग्स और मैं वहाँ पे देखूँगा. सबसे पहले मैं जाऊँगा अपने प्लगइन्स में, इंस्टॉल प्लगइन्स में और मैं इसको एक्टिवेट करूँगा. और चूंकि इसका नाम है ऑल इन वन माइग्रेशन तो ये इधर होगा ए में और ये प्लगइन हमने एक्टिवेट कर लिया है. नाउ यू कैन सी दैट ऑन द लेफ्ट हैंड साइड देयर इज अ होल सेक्शन दैट इज कॉल्ड ऑल इन वन माइग्रेशन, डब्ल्यू पी माइग्रेशन. सो यहाँ पे आई कैन एक्सपोर्ट और आई कैन यू नो एक्सपोर्ट द होल साइट, द होल डेटाबेस और आई कैन गो टू द इम्पोर्ट साइट एंड आई कैन एक्चुअली इम्पोर्ट माई फाइल्स फ्रॉम हियर दैट हैव ऑलरेडी एक्सपोर्टेड. या मैं बैकअप्स पे जा सकता हूँ और बैकअप्स पे जाके आई कैन एक्चुअली क्रिएट अ बैकअप. यहाँ पे मैं बैकअप क्रिएट कर सकता हूँ. इट विल टेक मी थ्रू अ होल प्रोसेस और यहाँ पे आई कैन जस्ट क्रिएट अ बैकअप. सो ये डिफरेंट तरीके हैं जिससे आप अपनी साइट को ईजिली बैकअप कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं, इम्पोर्ट कर सकते हैं. आपने तब तक माइग्रेशन नहीं करनी जब तक आपको माइग्रेशन की ज़रूरत ना पड़े. सो यूज़ इट ऑनली वेन यू रेडी एंड बी वेरी केयरफुल विद ऑल दीज प्लगइन्स. आपने अपनी डेटाबेस में अगर कोई चीज़ चेंज कर दी जो कि अनरिक्वायर्ड है तो योर साइट कैन गो डाउन. सो आई होप यू कीप लर्निंग, आई होप यू यूज़ द राइट थिंग्स एंड डू द राइट थिंग्स विद वर्डप्रेस एंड आई विश यू ऑल द बेस्ट इन दिस जर्नी जिसमें DigiSkills.pk से आप सीखेंगे कि आप कैसे अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं विद वर्डप्रेस.